हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ BMW की iX1 के बारे में, जो कि हमें ऑल इलेक्ट्रिक BMW X1 देखने को मिलती है। गाइस मैं बात करने वाला हूँ कि हालांकि इंडिया के अंदर फ्रेंड में सिंगल वेरिएंट के अंदर ही जो है हमें देखने को मिलेगी, जो कि सिंगल चार्ज के अंदर 440 किलोमीटर की ड्राइव रेंज के साथ जो है हमें देखने को मिलने वाली है। एंड फ्रेंड इसका जो प्राइसिंग है जो कि हमें 66.90 लाख रुपीज़ से ही जो है हमें देखने को मिलेगा। एंड गाइस अब मैं बात करने वाला हूँ अगर इसके अंदर हमें किस तरह के फ्यूचर्स एंड जो स्पेसिफिकेशन है वो देखने को मिलेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स के डिज़ाइन के बारे में। तो फ्रेंड्स के अंदर में ऑलमोस्ट स्क्वायर सिग्नेचर की गई, जो कि हमें डिस्टिंक्ट आई आइडेंटिफिकेशन के साथ एंड साथ ही में हमें एडेप्टिव एलईडी हेडलैम्प सेटअप जिसके अंदर ब्लू एसेंस एंड साथ ही में हमें फ्रंट एंड जो रियर बम्पर है जो कि हमें रनिंग बोर्ड्स के साथ एंड इसके अंदर हमें टोटल 4 एक्सटीरियर पेंट ऑप्शंस जो है हमें देखने को मिलेंगे। गाइस बात करें फ्रेंड्स के इंटीरियर के बारे में, तो फ्रेंड्स के इंटीरियर में हमें 10.7 इंच की हमें टच स्क्रीन इंस्ट्रूमेंट सिस्टम देखने को मिलेगी एंड साथ ही में हमें 10.25 इंच का हमें फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एंड इसके अंदर हमें एंड स्पॉट लेजर स्टीयरिंग व्हील जो कि हमें ब्लू रिंग फिनिशर लोगों के साथ एंड साथ ही में हमें हर्मन कार्डन साउंड सिस्टम जो कि हमें 12 स्पीकर्स के साथ एंड इसके अंदर हमें एक्टिव फ्रंट सीट जो कि हमें मैसेज फंक्शन, साथ ही में हमें एम्बिएंट लाइटिंग, ड्यूल जोन ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, पैनोरामिक सनरूफ, पावर टेलगेट एंड और भी काफ़ी सारे जो फीचर्स है वो देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल इस कार के बारे में इतने ही फीचर्स एंड जो वेरिफिकेशन है वही देखने को मिलेंगे। गाइस और वेकर्स के बारे में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आती है तो जल्दी मैं न्यू वीडियो लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। एंड फ्रेंड्स इधर से अगर आपको हमारे नए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने हो तो फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।